इंडिया फर्स्ट और आपके साथ में शिवानी। शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबरों के साथ। गाजियाबाद की मस्जिद में मिला धमकी भरा लेटर, पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। राजधानी दिल्ली से सटे गाजियाबाद में एक मस्जिद में धमकी भरा लेटर मिलने का मामला सामने आया है। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज में चेक किया तो पता चला कि एक युवक ने इस पत्र को मस्जिद में डाला था। पत्र में आपत्तिजनक बातें लिखी थी। पुलिस ने मामले में तुरंत कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल मामला गाजियाबाद के मुरादनगर इलाके का है, जहां पर मस्जिद में धमकी भरा पत्र मिला। पत्र के मिलते ही पुलिस को इसकी सूचना दी गई। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी। तो वही मस्जिद में मिले पत्र में लिखा था, अगर मस्जिदों के ऊपर से स्पीकर नहीं हटाए गए तो अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहना। पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए सीसीटीवी चेक किया और लक्ष्य त्यागी नाम के आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल मामले में पुलिस आरोपी से पूछताछ कर रही है। हालांकि उससे मुंह पर कपड़ा बांधकर इस वारदात को अंजाम दिया था। आरोपी की क्या मंशा थी, इस पर जांच के बाद ही पूरी तस्वीर साफ हो पाएगी। सहायक पुलिस आयुक्त नरेश कुमार ने बताया कि 13 जुलाई को थाना मुरादनगर पर एक लिखित शिकायत प्राप्त हुई है, जिसमें बताया गया है कि कस्बा मुरादनगर में स्थित सुनहरी मस्जिद में से एक धमकी भरा पत्र बरामद हुआ है। थाना मुरादनगर ने उक्त सूचना पर तत्काल सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है, जिसके बाद पुलिस टीम ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस द्वारा मामले में आगे की विधिक कार्रवाई की जा रही है। गाजियाबाद से रोजुद्दीन की रिपोर्ट। क्या नाम है आपका? हशमत खान। कहाँ के निवासी हैं? मैं ही मुरादनगर का निवासी हूँ, मस्जिद के जिम्मेदार हूँ। क्या मामला, क्या घटना घटी? मामला ये है कि सुबह किसी असामाजिक तत्वों ने आकर यहाँ एक धमकी भरा पत्र डाला है, जिसमें लिखा गया है कि मुसलमानों होश में आ जाओ, अगर अजान की आवाज़ कहीं आई तो अभी यहाँ से उठाने के लिए गिनने के लिए तैयार रहना। वो अब उसको पता लगने के वो हाजी कलवा साहब सुबह नमाज के लिए आए थे और उन्होंने आके वो जो पर्चा यहाँ गेट में से उठाया, जो कि वीडियो क्लिप में भी आ रहा है उसका चेहरा, वो उठाया तो उन्होंने देखा तो वो धमकी भरा पत्र था और मुरादनगर की शायद सभी मुसलमान या मस्जिदों को टारगेट करना चाहता है। और मैं समझता हूँ कि ये कोई असामाजिक तत्व है जिसका काम सिर्फ नफरत फैलाना या झगड़े फैलाना है। और हम लोगों ने जैसे हमें पता लगा आगे अभी हमने 112 पर कॉल की और पुलिस ने तत्पर कार्रवाई करी। हम इस बात से परेशान हैं और पुलिस अभी भी लगी हुई है। और जैसे ये कार्रवाई संपन्न हो जाती है, हम चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द मुलजिम जो है वो सलाखों के पीछे होना चाहिए, जिससे आगे कोई ऐसा जो है कदम ना उठा सके जिससे नफरत फैले। आपके जो हाथ में ये क्या है, शिकायत पत्र है? क्या है? पत्र शिकायत पत्र है जो हम तहरीर दे रहे हैं अभी थाने में जाकर। इसको तहरीर को देंगे, हम इसमें FIR करवाने जा रहे हैं और बाकी हम चाहते हैं कि इस पर कार्रवाई हो जल्द से जल्द। और आपका जो है वैसे बाकी पुलिस तो आ ही रही है यहाँ, पुलिस अभी ISO साहब अभी हैं, हम छानबीन नहीं कर रहे हैं, बाकी कई कांस्टेबल दरोगा सब लोग हैं। और बस अब हमारा तो यही मानना है कि वो कोई भी है, हमें इस बात से मतलब नहीं, वो एक मुलजिम है, एक नफरती है, वो हिंदू है मुसलमान है, इस बात से हमें कोई नहीं है। उससे पुलिस जल्दी से जल्दी अरेस्ट करे, जिससे आगे कोई ऐसी कार्रवाई या कोई नफरत फैलाने वाला पैदा ना हो और सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। यही हमारा निवेदन है प्रशासन से भी और पत्रकार बंधुओं से भी हम कहना चाह रहे हैं कि इसमें हमारा सहयोग करें, जिससे आगे ऐसी बात। आज दिनांक 13/7/2024 को थाना मुरादनगर कमशीट गाजियाबाद में एक लिखित शिकायत प्राप्त हुई है कि कस्बा मुरादनगर में स्थित सुनहरी मस्जिद में एक अज्ञात व्यक्ति द्वारा एक आपत्तिजनक पत्र डाला गया है। इस सूचना पर तत्काल सुसंगत धारा में थाना मुरादनगर में मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है। मेरे द्वारा तत्काल एक पुलिस टीम का गठन किया गया। पुलिस टीम द्वारा स्वरसी पदारसी रखते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी का नाम लक्ष्य त्यागी है, जो कि मुरादनगर कस्बे का ही रहने वाला है। आगे की वैधानिक कार्रवाई प्रचलित है। लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल न्यूज़ इंडिया फर्स्ट को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें एंड यस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।